हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप सब ठीक होंगे। हम भी ठीक ही हैं। थोड़ा सा गला जो है ख़राब हो रखा है, खांसी है, बाकी सब ठीक है। और अभी शाम के टाइम है, शाम के 7 बजने वाला है और मैं हूँ मेरे कमरे में, जा रही थी नीचे। सोची क्यों ना ब्लॉग जो है स्टार्ट कर लिया जाए आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं नीचे, देखते हैं कि क्या करते हैं। सबसे पहले तो चाय ही बनाएंगे। चाय पीने का भी मन हो रहा है क्योंकि गला जो है बहुत ही ज़्यादा खराश रहा है, तो थोड़ा सा गरम गरम जाएगा तो गले को भी आराम मिलेगा। और खांसी की वजह से थोड़ा सा सर में भी दर्द हो रहा है। तो चलिए हम सबसे पहले नीचे चलते हैं, चाय बनाते हैं, चाय पीते हैं और माँ जी को लेते हैं। फिर देखते हैं कि क्या कुछ होता है शाम में। बाकी जो होगा आप लोगों के साथ तो शेयर करूँगी ही करूँगी। तो चलिए दोस्तों, बने रहिएगा ब्लॉग में और पूरा ब्लॉग जरूर देखिएगा। चलिए नीचे चलते हैं। दोस्तों मैं आ गई हूँ नीचे, और नीचे आई तो चाय बनाने से पहले मन कर गया पकौड़ी खाने का, तो माँ जी को बताई। तो यहाँ पर जो है पकौड़ी वाला बेटर जो है बना करके रख दी है। अब इसका बनेगा पकौड़ी, उसके बाद मैं पकौड़ी खाऊंगी, फिर चाय बनेगा और चाय पियेंगे हम लोग। अभी घर वाले जो है बाहर से कोई आया नहीं ऑफिस से, तो चलिए हम पकौड़ी बनाते हैं, खाते हैं और उसके बाद चाय बनाते हैं। कढ़ाई गरम हो गया तो उसमें डाल दिया गया है तेल, और अब इसमें डाला जा रहा है पकौड़े बनाने के लिए, उसका पकौड़े वाला बैटर। तो अभी एक क्रिस्पी क्रिस्पी जो है पकौड़े प्याज के बन करके रेडी हो जाएंगे तुरंत, और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अभी मौसम तो ऐसा यहाँ का नहीं हो रहा है बारिश वाला, हाँ, लेकिन बारिश हो तो मज़ा ही आ जाता है पकौड़े खाने का। लेकिन कोई बात नहीं, पकौड़े बन रहे हैं जब तक हम यहाँ पर निकाल लेते हैं टमाटो केचप, क्योंकि धनिया पता नहीं था कि चटनी बनाते और टाइम भी लग जाता। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो है क्रिस्पी पकौड़े बन करके रेडी हो चुके हैं। तो चलिए हम अब करते हैं इसका टेस्ट। और ये सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना हुआ था। मैं तो यहाँ पर खा रही थी, बाकी और थोड़ा सा जो था माँ जी बना रही थी, मुझे बोली कि जाओ तुम खा लो। तो हम खाने लगे हैं और इसके बाद बनाएंगे चाय, क्योंकि पकौड़े के बाद चाय तो बनेगा ही बनेगा। आप लोगों को भी पता है कि अच्छा लगता है चाय पीना। और अभी आप लोगों को अभी भी गला जो है देख रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुका है, और ये 2-3 दिन पुराना वीडियो हो चुका है। पकौड़ी खा लिए हैं और पानी जो है गर्म करके हम पानी भी पी लिए हैं, क्योंकि अभी हम आजकल गर्म पानी ही पी रहे हैं, इतना गर्मी में भी गला ठीक करने के लिए। और चाय भी बैठा दिए, तो हमारा चाय बन रहा है। जब चाय बन जाए तो फिर भाजी को देते हैं और हम भी पीते हैं। यहाँ पर मैं बैठा दी हूँ चाय, और चाय पीते टाइम सुबह हम आ गए थे तो भी चाय पिए थे। 3 कप यहाँ पर चाय बना रही, और गैस पे ही बना रही क्योंकि लाइट कट चुका था इस वजह से। तो चलिए दोस्तों, चाय वाय पीते हैं, फिर आप लोगों से सुबह में मिलते हैं। गुड मॉर्निंग दोस्तों, अभी सुबह हो चुका है और सुबह के चाय पानी जो है हो चुका है। शाम का जो है वीडियो कंटिन्यू नहीं कर पाई थी, तो मैं सोची चलो सुबह सुबह कंटिन्यू करते हैं और आप लोगों के साथ भी शेयर करते हैं। चाय पानी पीने के बाद आ गए हैं किचन में। यहाँ पर बनानी है हमें केला की सब्जी, तो केला भी कट चुका है और प्याज कट गया है, मसाला जो है ग्राइंड कर ली हूँ। तो चलिए फटाफट कढ़ाई भी रख दी हूँ, सब्जी बनाते हैं और आप लोगों के साथ भी शेयर करते हैं कि केला की सब्जी सिंपल तरीके से जल्दी वाला कैसे बनाते हैं। तो चलिए बने रहिएगा ब्लॉग में, पूरा ब्लॉग जरूर देखिएगा। सब कुछ तैयारी हो चुकी है, तो अभी रख देते हैं कढ़ाई और इसमें डाल दिए सरसों का तेल। हमारे घर में सब्जी जो है सरसों तेल में ही बनती है। और इसमें डाल दे रही जीरा, और झटपट बना रही क्योंकि सुबह सुबह ऑफिस जाना होता है। तो मैं सोचती कि जितना जल्दी वाली सब्ज़ी जो है बन जाए, क्योंकि सुबह सुबह भागम जो होता है दौड़ भागी हो जाता है, इस वजह से। और इसमें डाल दिए प्याज और इसे अच्छे से कर लेना है फ्राई। अब इसे हम डाल देते हैं केला। केला थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, मतलब थोड़ा थोड़ा करके डालना नहीं होता है, एक बार में डाल देने से ऐसे होता है कि कभी उसमें से तेल उड़ के पड़ जाए तो वही जलने का डर होता है, इस वजह से थोड़ा थोड़ा करके डाल दी हूँ और इसे अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पर देखिए केला जो है हमारा सॉफ्ट हो चुका है, आधा पक चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, और इसे कर लेना है मिक्स अच्छे से। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और केला की सब्ज़ी किस किस को पसंद है कमेंट में ज़रूर बताना। हमारा तो ये फेवरेट सब्ज़ी है, हमें केला की सब्ज़ी खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। केला की सब्ज़ी हो या भुंजिया हो, कोफ्ता उतना नहीं अच्छा लगता है, लेकिन हाँ भुंजिया और सब्ज़ी मेरा फेवरेट है। अब इसमें हम डाल देते हैं मसाला, वही जिंजर गार्लिक और जीरा और काली मिर्च का पेस्ट बना करके, थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं सूखा, और इसे मिक्स कर लेना है अच्छे से मसाले में, और थोड़ा इसको भून लेना है। इसका कलर जब तक चेंज हो जाए, तेल छोड़ दे, तब तक हम इसे भून लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर जो है मसाला जो है अच्छे से भून चुका है ऑलमोस्ट, जैसे कि भी आप लोग देख रहे कढ़ाई जो मसाला को बिल्कुल ही छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे
पानी, आप पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन रोटी के साथ खाना है। मुझे ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं चाहिए। तो अभी आप लोग फाइनल में दिखाऊंगी कि मैं कैसा रखती हूँ। यहाँ पर हम पानी डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेना होता है और इतना सारा ही पानी डाले हुए हैं। अब हम लगा देते हैं इसका ढक्कन और ढक्कन लगा करके इसे छोड़ देते हैं लो मीडियम पर करके पकने के लिए आराम से। तब तक दूध आ गया था तो मैं सोची चलो दूध को भी रख देते हैं इंडक्शन पर गर्म होने के लिए। सुबह की काम जो है ऐसी हो जाती है भागो भागो वाली, तो जितना काम हो सकता है एक बार में ही निपटा लेना ही अच्छा होता है, मुझे ऐसा लगता है। आटा भी लगा करके मैं रख लेती हूँ, साइड में ही रख ली थी मैं, तो आप लोगों को मैं नहीं दिखा पाई। और यहाँ पर रख दी हूँ दूध गर्म होने के लिए। अभी सब्जी को भी चेक कर लेते हैं। तो सब्ज़ी तो आप लोगों को देखने को मिला नहीं, चलिए अभी थोड़ी देर बाद ही दिखाएंगे जब फाइनल हो जाएगा सब्ज़ी तब। तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी जो है बन चुकी है और अभी हम गैस को भी बंद कर दिए हैं। तब तक धनिया पत्ती जो है कट कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों सब्ज़ी बन गई है। यहाँ पर हम धनिया पत्ता जो है कट करके डाल देते हैं और ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और देखिए बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ऐसा भी नहीं है, ग्रेवी वाली भी नहीं है, मतलब अच्छा है। रोटी के साथ आप इसे खा सकते हैं, चावल के साथ भी अच्छा लगता है ये सब्ज़ी। तो चलिए दोस्तों अभी हम रोटी बनाने जा रहे हैं, फिर मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर में। तो सब्ज़ी जो है हमारी बन चुकी है, तो अभी चलिए हम रोटी बनाते हैं फटाफट और सबको जो है नाश्ता कराते हैं और उसके बाद मिलते हैं आप लोगों से। तो दोस्तों हमारा नहाना धोना हो चुका है, खाना पीना भी हो चुका है, मैं नाश्ता कर ली हूँ और थोड़ा सा नाश्ता करने के बाद मैं कर रही थी आराम, क्योंकि गला में थोड़ा सा भी आराम नहीं मिल रहा है। खांसी जो है थोड़ा सा भी सही नहीं हो रहा है दवा लेने के बाद भी। और थोड़ा सा आराम करने के बाद अभी हो गया है लंच के टाइम, तो मैं सोची चलो लंच बनाते हैं। और उससे पहले अपने वीडियो को यहीं पर एंड कर दिया जाता है, नेक्स्ट वीडियो जो है यहीं से स्टार्ट भी कर लूँगी। तो दोस्तों ये आज की ये छोटा सा ब्लॉग जो है आप लोगों को कैसे लगा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ भी शेयर करिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट ब्लॉग में अच्छे से ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।